गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, लेट्स कंटिन्यू विद द टॉपिक माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल। टुडे वी विल लर्न अबाउट हाउ टू क्रिएट वर्कशीट इन एक्सेल। इन अर्लियर वीडियो वी जस्ट लर्न अबाउट दैट व्हाट आर द फीचर्स ऑफ द एक्सेल, व्हाट आर द यूजेस ऑफ द एक्सेल एंड हाउ टू ओपन एक्सेल। टुडे वी लर्न दैट हाउ टू क्रिएट वर्कशीट। फर्स्टली प्रेस द Start button, pop-up menu appears, then search out where is Microsoft Excel, click on that Excel and our Excel sheet appears with the name book 1. And firstly when we open our sheet, open our workbook, these three sheets come by default, but we can add also. And I'll also tell you that these ABCD, these are the names of the columns, and 1, 2, 3, these are the name of the rows. Horizontally these are rows and vertically these are our columns. And selected cell, that means active cell, and here it shows the address of that active cell. Jo bhi hamara cell highlighted hoga, dekho iska black border dark aa raha hai, that means it's active cell. We can do the work in active cell. And now we are preparing a worksheet, creating a data. I'll show you how. Firstly double click in that, or we just single select that to work, then we can start writing the things which are which we are writing in the active cell. Same thing present in formula bar also. Like see, I start writing it here, name. The thing which I am writing in the active cell, same thing present in the formula bar also. And in this way, if my first step completed at here, I want to write something in my next cell. How we can move to the next cell? We can also move by pressing the enter button or by pressing the arrow keys, and by pressing the enter button also we can move down to the next cell. And then in this way we can create, see, I am writing the name at here, and when I write the name at here, then Excel by default takes text to the left side of the our cell and numbers right side to the cell, like 23. देखो नंबर मैं इसमें जैसे ही एंटर करा रही हूँ, बाई डिफॉल्ट क्या हो रहा है, ये मेरे कहाँ जा रहे हैं, लेफ्ट साइड में। और टेक्स्ट में जैसे ही एंटर कराऊंगी वो मेरा कहाँ जाएगा, बाई डिफॉल्ट ही इन द सेम वे we can create our sheet. Numbers enter करा सकते हैं, calculations करा सकते हैं, इनका graph में presentation करा सकते हैं। देखो अब मेरे ये सारे numbers जो हैं by default कहाँ पर आए हैं, left side, and जो मेरा text था by default right side. See my worksheet ready. How we can enter data? Simply by pressing the keys from the keyboard, and our as we type in our word, same way we are typing it here. And now how to save the file? Press this file, click this file button. What appears? Our backstage view appears, and then you can press save or save as. कोई भी option आप इसमें से choose कर सकते हो. We click on the save button, and then what appears? Backstage appears, the browser appears. We can select destination from here. ये हमारा क्या है, save document window appear हो गई है, dialog box भी बोलते हैं हम इसको, save as dialog box हमारा appear हो जाता है. Where we give the name to our file, हमें अपनी file का कौन सा name देना, and it's a destination. यहाँ से हम choose करते हैं कि हमें अपनी file कहाँ पर रखनी है, कहाँ सेव करनी है, कौन से फोल्डर में डालनी है, कौन से ड्राइव में रखनी है. एंड वी सेलेक्ट फ्रॉम हियर, लाइक
एंड देन आई राइट फाइल नेम, हमारी फाइल का क्या नेम लिखेंगे हम, एनी ऑफ द नेम लाइक क्लास सिक्स, ओके. आफ्टर राइटिंग द नेम एट हेयर वी सेलेक्ट सेव बटन एंड आवर फाइल सेव्स. एंड हमें कैसे पता चलेगा हमारी फाइल सेव हो गई? सी हेयर ऑन द टॉप ऑन द प्लेस ऑफ बुक वन आवर नेम चेंजेस. हमने जो नेम उसको दिया है फाइल के सामने सेव फाइल में, जो हमने अपनी फाइल का नेम लिखा है, हमारा वही नाम यहाँ पर शो होगा. एंड रिमेंबर वन थिंग, व्हाट इज द एक्सटेंशन ऑफ सेविंग दिस. इस फाइल को सेव करने का एक्सटेंशन क्या है हमारा? डॉट एक्स एल एस एक्स, एक्स एल एस एक्स. इन दिस वे वी कैन सेलेक्ट अवर फाइल. एंड देन हाउ वी कैन सेलेक्ट द सेल. सेल कैसे सेलेक्ट? इट्स अ सेल, एक्टिव सेल, मैंने अभी आपको बताया इट्स अ सेल. इन दिस वे वी कैन सेलेक्ट, वी कैन जस्ट प्रेस ऑन द सेल, इट्स सेलेक्टेड. एंड डार्क बॉर्डर अपीयर्स, दैट मीन्स आवर सेल इज सेलेक्टेड. एंड नाउ हाउ टू सेलेक्ट अ रो. वी कैन सिंपली क्लिक ऑन द नंबर ऑफ द रो और रो हेडिंग विच अपीयर्स एट द इन स्टार्टिंग सी. एंड वट इट शोज एरो, इट शोज एरो जिसका पॉइंटर किधर होगा? हॉरिजॉन्टली, उस रो को सेलेक्ट करने के लिए. व्हेन वी प्रेस ऑन दैट आवर कंप्लीट रो सेलेक्टेड. एंड इन द सेम वे वी कैन सेलेक्ट द कॉलम ऑल्सो. लाइक वी वॉन्ट टू सेलेक्ट सी कॉलम, सी एरो इसमें कैसा है हमारा? वर्टिकली, बिकॉज आवर कॉलम इज वर्टिकल, तो ये हमारा एरो भी इसी वे में रहेगा. टू सेलेक्ट ए ग्रुप सेल, हाउ वी कैन सेलेक्ट ग्रुप सेल्स. लाइक मैंने 23 किया, अभी मुझे 58 तक सेलेक्ट करना है. सी व्हेन वी वांट टू सेलेक्ट द ग्रुप सेल्स आवर एट हियर, सी आवर पॉइंटर्स चेंज. यहाँ पर क्या था हमारा? एरो फेस राइट साइड, एरो टुवर्ड्स डाउन साइड, एंड एट हियर प्लस साइन, बोल्ड प्लस साइन. एंड वी जस्ट ड्रैग इट फ्रॉम देयर, बॉटम से हम इसको ड्रैग करते हैं, तो ये हमारी सारी रो सेलेक्ट हो जाएंगी. सी ये हमारा सारा कॉलम जितना हमें चाहिए थे नंबर्स, जितने सेल हम सेलेक्ट करना चाहते हैं हम ऐसे अपने सेल को सेलेक्ट कर सकते हैं. वन मोर ऑप्शन, फर्स्टली सेलेक्ट वन सेल, उसके बाद प्रेस कंट्रोल की, कंट्रोल की को होल्ड करके रखेंगे, एंड देन जितने भी नंबर हमने सेलेक्ट करने हैं उन पे हम प्रेस करते जाएंगे, वो सेलेक्ट हो जाएंगे. वन मोर फीचर ऑफ कंट्रोल की इज दैट, अभी तो हमने सीक्वेंस में किया था, सीक्वेंस में हम वैसे भी कर सकते हैं, बट अगर हमें रेंडमली करना है तो एक को सेलेक्ट करा, देन रेंडमली हम टू और थ्री को भी सेलेक्ट कर सकते हैं, बट हमें कंट्रोल की प्रेस करके रखनी होती है साथ में. एडिटिंग डाटा इन वर्कशीट, हाउ वी एडिट डाटा? इट्स वेरी इजी टू एडिट द डाटा इन इट. लाइक इफ वी वांट टू चेंज समथिंग, लाइक आई वांट दैट द स्पेलिंग ऑफ राहुल इज सम रॉन्ग, एंड ऑन द प्लेस ऑफ राहुल आई वांट टू राइट रोहित. यू सिंपली press that cell where you want to do the modification and double click on that and then write the spelling correctly, Rohit, and press the enter button. It's done. In this way we can do the modification. And the same way if we want to delete something, there is also the same way. Select that, if you want to delete that cell, then you can select that cell and press the delete key. Or you can do press the right mouse button and here is delete option, press that. आपका ये पूछेगा आपसे कि कौन सा सेल करना है डिलीट. हमने अभी इट्स डिलीटेड बाय डिफॉल्ट, अपने आप ये उसको सीरीज में ले लेता है, उसको ब्लैंक नहीं छोड़ता, तो ये हमारा जो रोहित के बाद हमारा जो नेम था वो डिलीट हो गया और उसके नीचे जो नेम था तरुण वो हमारा सेलेक्ट हो गया. नाउ व्हाट वी वांट, कि हमने जो चेंज किया था ना, नहीं ये वाला नेम डिलीट नहीं करना था, हमें तो कोई और नेम डिलीट करना था, देन वी हैव एन ऑप्शन दैट इज अंडू. एट हेयर वी प्रेस अंडू, हमारा वो नेम फिर से रिपीट होके आ गया, बट अब हमें लग रहा है नहीं वो ठीक था, हमें डिलीट ही करना था, देन रीडू ऑप्शन इज ऑल्सो देयर. अंडू एंड रीडू, वी कैन डू दिस.
And if we want to move and copy the data, then it's very simple. Moving means our data permanently shifted from this to the place where we want to shift it. Like I want that my max number जो है मेरे वो यहाँ ना होकर कहीं और हों. I select them and मुझे choose करना है, जो मैं choose करूँगी कि मुझे इसको move करना है या मुझे इसको क्या करना है, shift करना है. तो मैं इसको कैसे करूँगी? At here also these are options cut and copy. I want that मेरा max यहाँ से हट जाए और कहाँ पर आ जाए? At here. Select and then cut. Cut होने के बाद देखो ये कैसे हमारा show होगा. Boundary जो हमारी है ये ऐसे हमें blink होती ही नजर आएगी. And then हम अपना cursor वहाँ रखेंगे जहाँ हमें max के number चाहिए. I want to move it there. हमारा G column में ये आ जाए. Then we paste it at here. See, मेरे maths के number यहाँ पर आ गए. And if I want that, in this way we can copy from there and move it to another sheet also. It's not necessary कि ये हमारा सिर्फ इसी sheet में होगा. And one more thing, if I want that Hindi के number यहाँ पे भी रहें और Hindi के number यहाँ पे maths के साथ भी आ जाएं, then we will copy it in the same way and we just match के साथ हम इसको paste कर देंगे. In this way we can do copy and paste also. This is for today only. Thank you and do the practice at home in Excel.